Hola, our hermano. Agency be video to come on stage. I'll request Ajit to talk a little bit about his perspective on the copy that he's just made. Yeah, hi, good evening everybody. I can make love stories also. No, I think it's a, thank you so much. First, my friend Ritu, Josie, Pritesh, everybody that, you know, I got this opportunity and they called me to work on this commercial. Thank you to Double Mint, thank you to Riglis, you know, and obviously to work on such a lovely, innocent, pure love story, it's always a pleasure. And for a long time, actually, I wanted to make a really nice young love story. And here I got the opportunity to, I put my entire heart and soul into this film, the way I would love to see a romantic story. And so here it is. And thank you so much. And this this song really played, this Kishorda song played a really a big role, Ek Haseena Se. And I think these two actors, Banita and Saurabh, they did a wonderful job. And I think my team, Rising Sun, and my producer Supriya and Ronnie. So I think overall it was a very, very fresh experience for me. And I hope you all enjoy and I hope you like it. Thank you so much. Awesome. Achha dosto. Yeah, give the directors due, say something. So yeah, so I'll tell you, when I saw the offline, and I've mentioned this before, it was around 12 o'clock in the night, 12:30, and I just wept. And I called him up at 12:30, and I think he was probably about to sleep or whatever, and I said, you know, I said, Sujit, you've got the innocence of real love, pure love back, and you make me fall in love again. And I forgot all about our advertising strategy, and I forgot all about our marketing strategy, and I forgot everything on the power of his work. And I know a lot of us have done a lot of pre-work before this to come to this point. But in the end, you know, the execution gives you that feeling. And when I saw that, it gave me so much energy. I think I worked till 5 that morning because it was just so beautiful. And it is so difficult because when you look at the romantic genre, there's so many great works that have been done there. And your own mind has so many beautiful images. How do you keep bettering it? And yet, there is a purity in the work that Sujit has done. And thanks to, you know, our wonderful clients, we've been fortunate to be a part of this. So, yeah, beyond the strategy and beyond everything is the execution. And for me, it was pure feeling. Yeah, thank you. Thank you, everyone. I now would like to open the floor for questions. Which is here? Sujit sir, how do you feel? It's your first commercial. What do you like to say? First, nahi hai dost. काफी सारे बना चुके नहीं मुझे बहुत अच्छा लगा कमर्स में काम करते हुए इट्स वेरी गुड सी लव स्टोरी में काम करने वैसे ही मजा आता है यू नो और इस तरह का प्योर कास्टिंग अगर मिले इस तरह के इतना लंबा फॉर्मेट अगर मिलता है नॉर्मली एड्स में तो छोटे फॉर्मेट्स होते हैं ना बट बिकॉज ऑफ द डिजिटल मीडियम यू नो यू गेट टू वर्क ऑन दिस लॉन्ग फॉर्मेट्स 3 minute फॉर्मेट यू नो एंड आई एम हैप्पी दैट इन दिस फिल्म I think it's an innocent love story, but with this also, the woman in the film is really progressive also. The way she takes her stands and she takes all the stands in the film, you know, khud decide karti hai kya karna hai usko. But I think it's pure cheez ko dekhte hue, I really enjoyed it. Banate hue to mujhe bahut maza aaya, aur mujhe dikhane mein bhi maza aayega. Aap log, aap jaldi se bahut sare products khareed lena. सुजीत सर इसके अलावा आपने म्यूजिक वीडियो बनाने के लिए क्यों नहीं सोचा कोई लव स्टोरी पे इससे पहले ये तो कमर्शियल है लेकिन म्यूजिक वीडियो कोई देखिए ये म्यूजिक वीडियो ही है एक तरह से गाना जो है वो किशोर दा का लिया गया है बिकॉज ये एक इंटरनेशनल फॉर्मेट जो रिग्लेस का था यूएस में
उन्होंने ऑलरेडी ट्राइड एंड टेस्ट एक फिल्म बनी हुई थी वहाँ, लेकिन मुझे लगा कि हमको अपने हिंदुस्तान के तरीके से इसको करना चाहिए। हमारे जो इंडियन इथॉस हैं, हमारी जो इंडियन सेंसिबिलिटीज हैं, जैसे आप दिल्ली में शूट किया हुआ है ये फिल्म, जैसे यू नो जिस तरह से लोकेशंस हैं, जैसे कास्टिंग है, सो मुझे लगता है ये पूरा म्यूजिक वीडियो ही है। इट्स अ सो इट्स अ डबल मिंट का म्यूजिक वीडियो आप कह सकते हैं। लव स्टोरी के लिए किसने कन्विंस किया और कितना मतलब कन्विंस करने के लिए कितना समय लगा आपको? लव स्टोरी के लिए कन्विंस नहीं करना होता दोस्त। मेरे पीछे एक बहुत अच्छी क्रिएटिव दोस्त मेरी खड़ी है, वो रितु है वहाँ पे, तो उसने मुझे पहले फ़ोन करके बोला कि ऐसे आप लव स्टोरी करोगे? मैं बोला हाँ करूँगा लव स्टोरी, क्यों नहीं करूँगा। सो लव स्टोरी में ज़्यादा कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं। यस, हम लोगों ने मिलकर सिचुएशंस पर काम किया, बिकॉज हमको चाहिए था सारे प्योर इनोसेंट मोमेंट्स चाहिए थे। ऐसे वो एक सीक्वेंस है जो घर से वो ऐसे भाग के चली जाती है, वो वैसे मोमेंट्स, फिर लास्ट में जो डबल मिट का जो वो जो इफेक्ट होता है पूरा उसका जान के डोमिनोज इफेक्ट, वो दैट वाज डन बाय एन अमेरिकन गाय, वहाँ से टेक्नीशियंस आया था, वो इतना इजी नहीं है करना। सो ये छोटी छोटी चीज़ें जो बहुत अच्छी मतलब यू नो फिल्म में जो निकल के आई हैं, सो मुझे कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं है। लव स्टोरी जब भी बोलेंगे मैं कूद पड़ूंगा। जी देखिए, ये तो मुश्किल थोड़ा होता है कि आप कितने किस तरह से इसमें कैरेक्टराइजेशन पे काम करते हैं, हर एक शॉट पे आप कितने जल्दी से आप लोगों को कम्युनिकेट कर देते हैं कि क्या बोलना चाहते हैं। सो आई थिंक सबसे की फैक्ट जो होता है इस फिल्म का कास्टिंग होता है। सो आई थिंक सबसे बड़ा जो हमारा टास्क था टू गेट द राइट कास्ट, ताकि जिसके देखते ही आप में एक फ्रेशनेस, जो इस कमर्शियल की जो बेसिक जो बात है, जो फ्रेशनेस और प्योरिटी है, वो निकल के आने चाहिए। तो आई थिंक मेरा एक्सपीरियंस है एड में काम करते हुए, 30 सेकंड में भी स्टोरी कह देता हूँ मैं, तो इसीलिए इसमें तो 3 मिनट 30 सेकंड है, बहुत है हमारे लिए, तो फीचर फिल्म जैसा लगता है हमको तो। सो मेहनत बहुत लगता है पीछे आप जब काम करते हो एक एक सिचुएशन पे, एडिट पे, गाने पे, बट आई एम थैंकफुल कि रिग्लेस ने हमको इतना अपॉर्चुनिटी दिया कि ऐसे 3 मिनट के एक फिल्म को यू नो शोकेस करने के लिए। सो आई थिंक आई एम थैंकफुल कि इतना लंबा, मैं चाहता हूँ कि सारे जो मैं ऐड करूँ सब 3-3 मिनट 3.5 मिनट के हो, इट्स लाइक अ शॉर्ट फिल्म। तो शॉर्ट फिल्म मतलब उसमें भी आपका पूरा उतना ही मेहनत जाता है जितना आप एक फीचर फिल्म में देते हैं। सो आई थिंक मेहनत तो लगती है। 3 मिनट का बजट कितना रहा हुआ? आप ये बिल्कुल सोचे मत, मैं आपको बताऊंगा ये। तो ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है। सुजीत सर, इन फ्यूचर एनी मतलब लव स्टोरी डायरेक्ट करने का कोई प्लान है आपका इन फ्यूचर? हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल प्लान है, बट जब वो होगा फीचर फिल्म का प्लान मैं जरूर अनाउंस करूंगा आपको, अभी तो इसी को देख के मैं खुश हूँ बहुत। थैंक यू। एनी मोर क्वेश्चंस? नो। वेल विद दैट लेडीज एंड जेंटलमैन, इट्स अ रैप एंड आई होप यू टेकिंग सम फ्रेश वाइब एंड डबल मिंट्स विद यू। And refreshments are being served, so please enjoy. Thank you all for coming. Hey, सच में तुमको अच्छा लगा ना बात? बढ़िया। कल से YouTube में आ जाएगा, तो please like कीजिए, share कीजिए। एक बार और दिखा दीजिए, please please. Thank you. सर मैं आपको सवाल पूछूंगा, आप सेंटर लुक सेंटर लुक दो।
तो शांत हो जाए फिर थोड़ा सा। के बारे में कुछ बताइए, किस तरह से इसकी शुरुआत हुई और किस तरह से आप फील कर रहे हैं आज एड लॉन्च करने के बाद? ओके, देखिए जैसे इस फिल्म इसका जो मेन लाइन है डबल मिंट का, सम स्टार्ट समथिंग फ्रेश, तो इस फिल्म में एक बहुत ही प्योर एक इनोसेंट जो पहला प्यार होता है ना, इट वाज अबाउट दैट। सो फर्स्ट लव और पहला जो प्यार होता है उसकी जो एक इनोसेंस होती है, प्योरिटी होती है, उसको हम दर्शाने की कोशिश किया इसमें आई थिंक। सो की था कि कास्टिंग एंड सेकेंड था कौन सा गाना यूज़ करें, तो फाइनली वी डिसाइड ऑन ए किशोर कुमार सॉन्ग एक हसीना से, एंड उस गाने के ऊपर दिन इसको फिल्माया गया। और रिगले और डबल मिंट और हमारी जो एजेंसी है BBDO, इनके साथ मिलके इसको प्लान किया गया, और मैं और मेरी कंपनी राइजिंग सन फिल्म्स ने इसको प्रोड्यूस किया, और मुकेश छाबड़ा ने कास्टिंग किया इस फिल्म का, वो बहुत अच्छे मेरे दोस्त बन गए हैं अभी। और बस ये लड़की जो इसका नाम है बनीता है, लड़का सौरभ। जिस तरह की आप फिल्में बनाते हैं हार्ड हिटिंग फिल्में, तो वो ज़्यादा आसान होता है कहानी कहने के लिए कि ये लव स्टोरी ज़्यादा आसान थी आपके? नहीं, वो मुझे ज़्यादा आसान लगता है, लव स्टोरी बनाना डिफिकल्ट होता है, क्योंकि लव स्टोरी में जो दिल की जो इतनी प्योरिटी जो चाहिए होती है ना, वो थोड़ा ध्यान से समय से प्यार से निकलता है, इसीलिए आई थिंक लव स्टोरी बनाना बहुत डिफिकल्ट है। जैसे कि आपने कहा कि आप फ्यूचर में लव स्टोरी बनाना चाहेंगे, तो ऐसी कोई कहानी है जो आपके जहन में हो या फिर? हाँ, वो कहानी है, लेकिन तेरे को बताऊंगा नहीं, वो कहानी में है, मेरे कहानी जहन में लव स्टोरी बनाने का, और जल्दी बनाने वाला हूँ मैं कहानी लव स्टोरी। तो कौन होगे उनके एक्टर, मतलब एक्टर जो आपको रोमांटिक लगे यार, मतलब बॉलीवुड में से कौन एक्टर और एक्ट्रेस रोमांटिक? बहुत है, आई मीन नई नई पीढ़ी में से बहुत से लोग हैं, रणबीर है, वरुण है, दीपिका इज देयर, आलिया इज देयर, बहुत सारे लोग हैं जो आई थिंक जो रोमांटिक फिल्म के लिए मैं करना चाहूँगा। इरफान के साथ भी मैंने किया अभी पीकू में, पहले आपकी पिंक, पहले पीकू आई है फिर पिंक, और भी दोनों पी नाम से, और दोनों बहुत हिट गई है मूवी, तो यार रोमांटिक मूवी जो बनेगी वो पी नाम से होगी या कोई डिफरेंट होगा? नहीं नहीं यार, वो ऐसा पी नाम मैंने कोई जान बुझ के थोड़ा ही रखा था, ऐसे ही वो पी नाम आ गया था यार, वो तो नाम रखने के बाद पता लगा पी और पी है, बट उसके साथ कुछ ऐसा जैसे नहीं है, पी के साथ कुछ नहीं है, बट करूँगा कुछ। हिट गई तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन लोगों को बहुत पसंद आई पिंक, इतना प्यार मिला है, नो मीन्स नो, इतना मतलब पावरफुल लाइन है, इसको लोगों ने अपनाया है, और मैं चाहूँगा कि इसको लोग अपनी ज़िंदगी में अपनाएं, तो मुझे मेरी हिट फिल्म तभी मुझे मज़ा आएगा बोलने में, पैसों के माध्यम से नहीं, बट अगर लोग इसको एक्चुअली अपनाएं और रेस्पेक्ट दें अपने महिलाओं को, घर पे बाहर जहाँ भी हो। बहुत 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 स्पेशल फिल्म है पिंक, पिंक को जो इतना प्यार मिला है आप समझेंगे नहीं, मानेंगे नहीं कि अभी भी मेरे को ट्विटर में, फेसबुक में, घर पे ऐसे चिट्ठियाँ आते हैं, लोग जार जार रोते हुए बाहर आते हैं, और शायद शायद पहली बार होगा कि एक फिल्म जिसको टेलीविज़न में भी जब चल रही है, प्रीमियर हो रहा है और हॉल में भी चल रही है, शायद पता नहीं मुझे और कोई फिल्म ध्यान नहीं है कि ऐसा कब हुआ था कि फिल्म हॉल में भी है, और मेरी फिल्म हॉल में है, और आज फिल्म का प्रीमियर भी है। दंगल का ट्रेलर रिलीज हो गया, तो आपको कितना ट्रेलर आपने देखा और आपको कितना पसंद आया? बहुत अच्छा लगा, लड़कियां मुझे बहुत अच्छी लगी उसमें, जो लड़कियां हैं बहुत जेन्युइन लगी मुझे। सुल्तान से कहीं रिलेट नहीं करती ऐसा नहीं लगता? मैंने पूरी तरह दूसरे फिल्म देखा नहीं है, मैं बहुत सारी फिल्म इस साल पिंक में बिजी था इसलिए देख नहीं पाया, बहुत कम ही फिल्म देख पाया हूँ, लेकिन मुझे ट्रेलर देखा दंगल का अच्छा लगा। सर जैसा कि आपने बोला कि फीचर फिल्म बनाना शॉर्ट मूवी में ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, तो सर आप एक बार ऑडियंस को बताएंगे कि फीचर फिल्म जब भी लंबी होती है वो ईजियर होता है अगर आपको कम समय में एक मैसेज कन्वे करना हो, जैसे थोड़ा सा बता सकते हैं कि प्रॉब्लम सी क्या है? ईजियर तो कहीं भी नहीं होता, चाहे शॉर्ट फिल्म में फ़ायदा ये होता है कि एक है 30 सेकंड में कमर्शियल बोलना, वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि 30 सेकंड में इतनी बड़ी स्टोरी कह जाना, कैरेक्टर से, उनके कॉस्ट्यूम से, कहानी से, वो टफ इसलिए होता है कि समय कम है और आपको एक ही मतलब नज़र में आपको समझा देना है कि ये क्या क्या आया वो डिफरेंट लोग हैं, क्या किस तरह के ये मतलब कैरेक्टर्स हैं, क्या बोलना चाहते हैं, क्या इमोशन है, और उसमें आपको इमोशनल भी करना है, आपको प्रोडक्ट भी बोलना है, कहानी बोलना, तो इसलिए वो डिफिकल्ट होता है आई थिंक। बट आई थिंक क्राफ्टिंग इसमें रियल क्राफ्टिंग का काम आता है, सो ऐड में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि यू कैन लर्न अ गुड क्राफ्ट। थैंक यू सो मच, थैंक यू दोस्तों।